نحمده ونصلي على رسول الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال النبي صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين واجب الاحترام ملت کے نوجوان میرے پیارے دوستوں اور بھائیوں اور بزرگوں اور نوجوانوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مطمئن ہوں میں اپنے ہر اقدام سے کیونکہ شروع کرتا ہوں خدا کے نام سے آج میرا موضوع ہے نفرت کی آگ اور ویلنٹائن ڈے جو کچھ دنوں میں آنے والا ہے چند دنوں میں دو دن تین روز چار روز منگل یا سوموار اس پر ہے کیونکہ ہمارے نوجوان ینگ بلڈ اور ہماری نوجوان بہنیں اس حد تک پہنچ گئی ہیں کہ برقع لگائے ہوئی ہوتی ہیں اور نوجوان کیپ لگائے ہوئے ہوتے ہیں چشمے لگائے ہوئے ہوتے ہیں اور وہ بھی بلیک چشمہ لگا کر پارکوں میں جا کر اپنی محبت کی آغاز اور محبت کا جلوہ دکھاتے ہیں اور دکھاتی ہیں اس وجہ سے کہ ان تک ان کے ماں باپ نے ان کے گھر والے نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور صحابہ کا طرز عمل ان تک نہیں پہنچایا اور نہ انہیں پڑھایا اگر وہ پڑھا دیتے اگر ان تک یہ پیغام پہنچا دیتے اگر انہیں 10 منٹ ہی صحیح رات میں سیرت کی کتاب اما عائشہ کی کتاب اور آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی لخت جگر کی کتاب جو ان کی لاڈلی بیٹی تھی ان کی کتاب اگر پڑھا دیتے تو آج جو بگڑتے ہوئے حالات میں اور نفرت کی آگ جو جلی ہوئی ہے اس میں وہ نہیں جلتی اس پہ وہ نہیں جلتے تباہ نہیں ہوتی اور نہ تباہ ہونے دیتی کسی کو مگر ہمارے گارجین ہمارے والد آپ کے والد نوجوانوں کے والد اس بات سے انہیں دور رکھا گویا اس طریقے سے دور رکھا کہ بچے کو کہا جاتا ہے بیٹا جھاڑی میں مت جانا بیٹا پہاڑ کی اور مت جانا اونچے پتھر پر مت چڑھنا گر جائے گا ہاتھ ٹوٹ جائیں گے جھاڑی میں جائے گا سانپ کاٹ لیں گے امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے تحریر لکھی ہے کہ جب میں دنیا میں آنکھ کھولا تو ہر انسان کو دیکھا کہ محبت کر رہا ہے میں نے ہر انسان کو دیکھا کہ وہ محبت کر رہا ہے کوئی اپنے باپ سے محبت کرتا دکھا کچھ لوگ ایسے تھے جس کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس بات سے منع کیا تھا ان سے بھی محبت کر رہا تھا یعنی غیر محرم سے بھی غیر محرم جو عورت ہے جو بہنیں ہیں جن سے شریعت نے پردہ کہا جن سے شریعت نے ملنے کو منع کیا ہاتھ ملانے کو منع کیا ساتھ میں بیٹھنے کو منع کیا اس کہ جب میں آگے بڑھا اور جب میں دنیا میں گھومنے لگا اللہ اور رسول اکرم کی شریعت لے کر تو معلوم چلا کہ یہ قبرستان سے پہلے تک کی محبت ہے گڈھے میں جانے سے جو لوگ چند لوگ کاندھا لگا کر دفن کر دیتے ہیں اس سے پہلے کی یہ محبت ہے اس کے بعد کی محبت کی کوئی دلیل نہیں اس کے بعد کی محبت کی کوئی پتہ ہی نہیں چل رہا ہے کہ وہ شخص جو دفن ہو گیا کیا گویا
उसी तरीके से हाथ मिला रहा है जो दुनिया में मिला रहा था। तो उन्होंने मालूम, उन्होंने लिखा मुझे शेर व तफरी करने के बाद हमें मालूम चला ये झूठी मोहब्बत थी। ऐसी मोहब्बत क्यों कि जो हमें गाढ़ा से पहले छोड़ दे। इसे उन्होंने लिखा जब मैं मोहब्बत करने के लिए उतरा तो मैं मोहब्बत इस तरीके से किया कि हमें पूरा पोख्ता यकीन हो गया कि मैं कब्र में भी इसके साथ मोहब्बत करूंगा और कब्र में भी इसके साथ रहूंगा और कब्र में हमारा साथ देगा और कब्र में हमारी सिफारिश करेगा। वो लिखते हैं रब्बुल जलाल की कुरान और आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत, ये कब्र में भी साथ देगी। और इमाम मालिक लिखते हैं अलैहि रहमा कि कोई ज़रूरी नहीं कि हाफिज ही की बख्शिश होगी कि हाफिज है और उसे जन्नत में भेज दिया जाए। जो रोज़ाना कुरान पढ़ता होगा और इस तरीके से पढ़ता होगा गोया उसने रब्बुल जलाल का कलाम मान लिया है, तस्लीम कर लिया है, तो वो भी कब्र में उसकी सिफारिश करेगी। मेरे नौजवानों, बिगड़ते हुए हालात में हम लोगों को क्या करना है। हर साल कहा जाता है हमसे बड़े कहते हैं, हमसे बूढ़े कहते हैं, और एक आलिम दीन ने तो बहुत बेहतरीन बात कही कि तुम्हें वैलेंटाइन डे मनाना है तो निकाह कर कर मनाओ, निकाह कर लो, मनाओ, बीवियों से मोहब्बत करो, बच्चों से मोहब्बत करो, कौन मना करता है। मगर उससे क्यों मोहब्बत कर रहे हो जिससे तुम्हारे माँ बाप भी डरते हैं, उससे क्यों तुम मोहब्बत करते हो जो तुम्हारा सगा भाई भी नहीं जान रहा है, उससे तुम क्यों मोहब्बत कर रहे हो कि तुम्हारी माँ भी नहीं जान रही है। मोहब्बत ऐसी करो कि तुम्हारी बीवी से लेकर तुम्हारे पूरी खानदान जाने कि ये मोहब्बत करता है, अपनी बीवी से मोहब्बत करता है, अपने बच्चों से मोहब्बत करता है। ये पार्कों वाली मोहब्बत को बंद किया जाए तब हम असल हकीकत में उम्मत मुहम्मदिया के नाम से जाने जाएंगे, पहचाने जाएंगे। नहीं तो आने वाला वक्त ऐसा है कि हमारा नौजवान अपने आका हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी भूल जाएगा। भूल जाना तो बहुत बड़ी बात कह रहा हूँ मैं, भूल गए हैं लोग। आप नौजवान से पूछ लें कि चार सहाबा का नाम बता दो, चार नबी का नाम बता दो जिन पर कुरान, जिन पर किताबें नाजिल हुई है, या ऐसे सहाबी के बारे में बता दो जिनसे जमाना लरसता था, डरता था, कांपता था, या उन बुजुर्गों के बारे में बता दो जिनको देखकर गैर भाई ईमान ले आते थे। कुछ नहीं मालूम उनको, कुछ नहीं मालूम है, सुनी कहाई और चले जा रहे हैं, अपने मन से जिंदगी गुजार रहे हैं। मेरे नौजवानों, जो चाहो, मैं अपने जुबान में कह रहा हूं, कुछ भी तुम चाह लो, कुछ भी कर लो तुम, अल्लाह ना चाहे तो कुछ नहीं होने वाला है। और अगर कोई रब का नाम लेकर और सहाबा का और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ इशारा करके अगर कोई बात बताए और अगर वो बात गलत हो तो उससे ज्यादा सजा का मुस्तहिक कोई नहीं होगा, ज्यादा सजा के लायक अल्लाह के यहाँ कोई नहीं होगा जो झूठी रिवायात और झूठे अल्फाज और झूठी सूरह के बारे में गलत बयानी से तर्जुमा बताकर अवाम को गुमराह करते हैं। उनसे ज्यादा ठोकम्मस किसी की नहीं होगी अल्लाह के यहाँ, चाहे वो मस्जिद का इमाम हो, चाहे मदरसे का मुहतमीम हो, चाहे मकतब में पढ़ाने वाला नौजवान हो, चाहे कोई भी हो, गोया वो 70 मरतबा मक्का से आया हो और गया हो और जब उससे कहा जाए दिखाओ कलाम में कहां पर अल्लाह ने क्या कहा है, अगर वो साबित न कर सका तो दुनिया में तो जलील है ही है, अल्लाह के यहां उससे बड़ी ठोकम्मस और इलाज किया जाएगा, उसका कोई नहीं बख्शा जाएगा। अगर हम कहेंगे तो हमको भी ठोका जाएगा, अगर आप कहिएगा तो आपकी भी मरम्मत की जाएगी। ऐसे नौजवानों, कुरान पढ़िए, तर्जमे के साथ पढ़िए,
हर आयत पर गौर कीजिए, जिस तरीके से वैलेंटाइन डे के मैसेज को एक दूसरे से पढ़वाकर सुनने में मजा आता है, उसी तरीके से आप कुरान पढ़िए। और आप नहीं पढ़ सकते तो आप दूसरों से पढ़वाकर सुनिए। आप दूसरे नहीं तो आपके हालात ऐसे होने जा रहे हैं कि आपकी मस्जिदों में कुरान बंद रहेंगी, कोई नहीं पढ़ेगा। हर नौजवान ये कहेगा कि हम पढ़ाई नहीं है, हर नौजवान ये कहेगा हमको समझ ही में नहीं आ रहा है। जिस तरीके से हर मसाजिद में होता है कि अगर इमाम ना होते तो सब एक दूसरे का चेहरा देखते हैं कि कौन नमाज पढ़ाए, कौन नमाज पढ़ाए, कौन पढ़ाए नहीं पढ़ाए। क्यों? जो पढ़ रहा है वही पढ़ाना है, जो याद किए हुआ है वही यहाँ पढ़ना है। शर्त यह है कि हेड बन जाना है। मगर मालूम यही चलता है कि हम लोगों के अंदर इस्लामिक नॉलेज है ही नहीं है। गैरों का तरीका हम लोगों के अंदर इस तरीके से आ गया कि एक मछेरा जाल मारता है तालाब में और जितनी मछली बेवकूफ समझ में आता है कि कुछ गिरा है, उन्हें बेवकूफ कहिए, वो जाल में फंस जाती है और बाहर चली आती है। यही हाल आज हम लोगों का है। थोड़े से कुछ बात होती है और हम लोगों के आगे जाल फेंका जाता है, हम लोग उसमें फंस जाते हैं, और जो बच गए वो बेचारे काम करने में लगे होते हैं, और जो फंस गए तो फंसे रह गए, गुमराहियों की तरफ जा रहे हैं। आप गौर कीजिए, आपके बगल में ऐसा ऐसा नौजवान होगा कि वो कहेगा कि ईसा अलैहिस्सलाम आ गए। अभी एक फितना चला हुआ है शकील बिन हनीफ के नाम से, वो दरभंगा की तरफ रहने वाला है, बिहारी का, वो अपने आप को तस्लीम करता है। अल्लाह माशाल्लाह, दाढ़ी भी, टखरों से ऊंचा पाजामा भी, और काला काला रसूलुल्लाह जिरट तो ऐसा लगाता है कि शायद कोई ऐसा मुकर्रर बिहार में कोई पैदा हुआ हो। इसीलिए हमारे उलमा का कहना है कि नौजवानों अपनी किताब और कलाम को पढ़ो, नहीं तो तुम्हारी मसाजिद में, तुम्हारे गांव में चिल्ले के नाम पर, तबलीग के नाम पर, चहल्लुम के नाम पर, चालीसवें के नाम पर फ्री में काम करेंगे, मगर तुम्हारा ईमान बिगाड़ कर वो चले जाएंगे। हमें मालूम ही नहीं चलेगा कि कुरान क्या कह रहा है, हमें मालूम ही नहीं चलेगा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात क्या कहती है। हम तो गुमराह होते नजर आएंगे, इसी तरीके से गुमराह हो भी रहे हैं, बहुत सारी संख्याओं में उनकी तादाद बढ़ चुकी है। आज से 4-5 साल पहले चेरकी में भी लोग थे, चेरकी में भी आए हुए थे लोग, अब नहीं है। हम तक किताब दी है कि ईसा अलैहिस्सलाम आ गए और अमेरिका में फला आ गए और यूरोप में फला आ गए, देखिए इतने हालात हो रहे हैं, तो बराक ओबामा ऐसे हो गया। यानी ऐसी उलझन आपके अंदर पैदा कर देंगे कि आप गोया कहेंगे हकीकत में दाई यही है, हकीकत में मुबल्लिग यही है, इसी को पकड़ो, इसी के पीछे चलो। इसीलिए तमाम उलमा हर मकतब फिक्र के ये इत्तेहाद है कि हम लोग नौजवानों को गाइड करें कि ऐसा ना हो कि अपनी माँ को छोड़कर गैरों के तरीके को अपना ले और दूसरों के तरीकों को अपनाकर चलने लगे। इसीलिए आप लोगों तक पैगाम पहुँचाया जा रहा है कि आप लोग जो मशगूलियात वारंटेड है की तरफ जाना चाहते हैं, आप उससे बेहतर है कि आप खुदा का कलाम पढ़ें और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम जो किताबें उतरी, जो हदीसें आई और उन्होंने जो चीज़ बताया उसको पढ़िए, तब आपकी दुनिया में भी भलाई है और आखिरत में भी भलाई है। वरना खाना और पीना हम लोगों का तो मुसलसल चल रहा है, कोरोना आया तो भी खाया हम लोगों ने, आजाब आया तो भी खाया हम लोगों ने, कोई मर गए हमारे घर में तो भी खाया हमने, एक्सीडेंट हो गया तो भी खाया हमने, नाक के जरिए हो, कान के जरिए हो, हमें जीने के लिए खिलाया गया, खुद से खाते हैं कभी खिलाया जाता है। इसे नौजवानों अपने अल्लाह और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ लौट जाओ, अभी भी वक्त है। अपने मदारिस को, अपने मसाजिद को, अपने खानकाहों को जिंदा करो, आबाद करो। अल्लाह तबारक व तआला कहने सुनने से ज्यादा सबसे पहले हमें अमल करने वाला बना।